क्या आप जानते हैं कि जब कोई रॉकेट लॉन्च किया जाता है तो लॉन्च एरिया में भारी मात्रा में पानी को क्यों बहाया जाता है? रॉकेट के ऊपर पानी को दो वजह के कारण डाला जाता है, जिसमें पहला कारण यह है कि रॉकेट के उड़ने पर जो आग की लपटें निकलती हैं, तो पानी आग की लपटों को फैलने से रोकता है, और दूसरा कारण पानी साउंड वेव से होने वाले नुकसान को रोकता है। रॉकेट लॉन्च होने पर बहुत तेज साउंड वेव्स निकलती हैं। ये साउंड वेव्स इतनी तेज होती है कि रॉकेट और बाकी इक्विपमेंट्स के जॉइंट्स को हिला सकती हैं। पानी साउंड वेव्स और आग की लपटों दोनों से होने वाले नुकसानों को रोक देता है, और इसी वजह से रॉकेट के ऊपर पानी डाला जाता है। ऐसे ही और रोचक तथ्य के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब और हमें फॉलो करें।